हाय फ्रेंड्स, आज मॉर्निंग जब मैंने अपने टैंक में देखा तो मुझे कुछ फ्राइज़ दिखे, तो इन्हें मैंने केयरफुली बाहर निकाला। बट मैं एक कन्फ्यूज़न में हूँ क्योंकि इसमें प्लेटी और मॉली दोनों ही फिशेज़ हैं, तो मैं श्योर नहीं हूँ कि ये किसके फ्राइज़ हैं। अगर आप आइडेंटिफाई कर पाते हो तो मुझे प्लीज़ कमेंट में बताना, और अपकमिंग वीडियोज़ में मैं इनके ग्रोथ का अपडेट देता रहूँगा। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।